يوم نال مكانة عظيمة في خريطة العالم وبلغ من الأهمية الاستراتيجية ما لم تبلغه الدول الأخرى على وجه الأرض وملك من ينابيع الذهب الأسود الذي يسير عجلة الحياة الصناعية في العالم ومن القوى التي لم تخرج ولم تنتج ومن المجموعة الإنسانية التي لم تربى ولم تثقف ما جعله في كفاية وغناء عن استيراد من الخارج وكفى. اور یہ بات کافی ہے کہ آج عالم اسلامی دنیا کے نقشے میں بڑا مقام حاصل کر چکا ہے. نال مکانتن عظیمتن فی خریطۃ العالم, دنیا کے نقشے میں بڑا مقام حاصل کر چکا ہے. وبلغ من الاہمیۃ الاستراتیجیہ, اور وہ استراتیجی اہمیت میں پہنچ گیا ہے. استراتیجی مطلب پالیسی, سیاسی. انگریزی کا لفظ ہے اسٹریٹجی. کیا معنی ہوتے ہیں اسٹریٹجی کی؟ سیاست, حکمت, فل, تو اسی سے ہے استراتیجی. یا عربی لفظ نہیں ہے, یہ انگریزی کا ہی ہے. سیاسی اہمیت میں پہنچ گیا ہے. معلوم تبلغ ہو کہ جہاں دوسری حکومتیں نہیں پہنچی ہیں وہاں پہنچ گیا ہے. علی وجہ الارض, روئے زمین پر کوئی نہیں پہنچا دوسری حکومتوں میں سے, وہاں پہنچ گیا, مطلب اتنی اہمیت حاصل کر لی ہے. وملک من ینابیع الذهب الاسود, اور کالا سونے کے چشمے کا مالک ہو گیا ہے. کالے سونے سے مراد پیٹرول. الذهب الاسود کہتے ہیں پیٹرول کو, وہ بھی ایک سونا ہے, وہ کالا سونا ہے. اور یہ جو ہوتا ہے یہ پیلا سونا ہوتا ہے. پیٹرول کو کہہ دیتے ہیں الذهب الاسود مجازن. اور اس نے پیٹرول کے چشمے اپنے قبضے میں کر لیے ہیں. وہ مالک ہے پیٹرول کے ایسے چشموں کا. الذی یسیر عجلۃ الحیاۃ الصناعیہ, جو پیٹرول وہ مصنوعی, وہ فنی, صناعیہ معنی فنی یا انڈسٹری کی زندگی کا پہیہ جو گھماتا ہے. انڈسٹری جانتے ہو نا, صنعت و حرفت, تو اسی کو کہتے ہیں الحیات الصناعیہ. تمام فنون جتنے ہیں, یہ فیکٹریاں جو چلتی ہیں, یہ جو کام آتے ہیں, کپڑا بنا جاتا ہے, یہ سب کیا ہے؟ صناعت ہے. تو یہ الحیات الصناعیہ, انڈسٹری لائف. تو انڈسٹری کی زندگی کا پہیہ وہی گھماتا ہے. کون؟ پیٹرول ہی تو گھماتا ہے. عجلہ معنی پہیہ, یسیر معنی سیارہ, یسیر معنی چلانا, سارا یسیر معنی چلنا, سیارہ معنی چلانا. وہ پیٹرول الذی یسیر, جو کہ چلاتا ہے, عجلہ پیٹرول, الحیات الصناعیہ انڈسٹری کی زندگی کا, صنعتی زندگی کا, صنعت و حرفت, تمام پیشے جتنی وہ ہیں, فیکٹریاں ہیں, جتنے کام بنتے ہیں, مشینیں ہیں, وہ سب اسی سے چلتی ہیں. تو اس کے چشموں کا مالک ہے عالم اسلامی آج. فی العالم, پوری دنیا میں جو انڈسٹری ہے وہ اسی سے چلتی ہے. و من القوا, اور یعنی ملکہ سے تعلق ہے, ملکہ من ینابیع الذهب و ملکہ من القوا. اور عالم اسلامی مالک ہے ایسی طاقتوں کا. قوا معنی طاقتیں, قوتن کی جمع ہے کیا؟ قوا, طاقتوں کو کہتے ہیں. القوا العالمیۃ الکبریٰ, عالمی بڑی طاقتیں, تو ان کو عربی میں کہتے ہیں القوا العالمیۃ, عالمی طاقتیں. کوئی سی بھی طاقت ہو, قوا الانسان, انسان کے جو یہ قوا ہیں, طاقتیں, سماعت کی طاقت ہے, بصر کی طاقت ہے, اور حواس ہیں, وہ سب قوا ہیں, انسان کی طاقتیں ہیں. تو ایسے قوا کا مالک ہے وہ, التی لم
तुखरज, जो कुवा वलम तुनतज, जो कुवा अभी निकाले नहीं गए हैं, वलम तुनतज, और जो ताकतें अभी काम में नहीं लाई गई हैं, जिनको अभी उसमें इस्तेमाल नहीं किया गया है, गोया के अभी ताकतें वो खाम ताकतें हैं, लम तुखरज, अभी उनको ट्रेंड नहीं किया गया है, अभी उनको एक्टिव नहीं किया गया है। अगर उनको एक्टिव कर दिया जाए, उन तमाम ताकतों को चला दिया जाए तो बहुत वह मलका इनी मलक अलआलमुल इस्लामी यू मिन अलकुवा, आलम इस्लामी मिन ये बाजिया है या कुआ में से ऐसी ताकतों का मालिक है जी। ऊपर भी मिनल अहमियत है, ऐसी अहमियत इख्तियार कर ली है माँ जो किसी ने भी अहमियत नहीं हासिल की थी, और ऐसी ताकतें उसको हासिल है अल्लती लम तुखर्रज, जो ताकतें अभी रूनुमा नहीं हुई हैं, मतलब अभी जाहिर नहीं हुई, छुपी हुई हैं वो अभी, लम तुखर्रज छुपी हुई हैं, वलम तुनतज, और अभी उनको काम में नहीं लाया गया है, इस्तेमाल नहीं किया गया है, और अभी उनको उजागर नहीं किया गया है, और सामने रूनुमा नहीं हुआ है, अभी वो मुनकशिफ नहीं हुई, छुपी हुई ताकतें, लम तुखरज वलम तुनतज, उमिनल मजमूआतिल इंसानिया, और आलम इस्लामी ऐसे मजमूए इंसानी का मालिक है, अल्लती लम तुरब्बा, मतलब ऐसे अफराद हैं उसके पास, इंसानियत का ऐसा मजमूआ है जो अभी तरबियत जिसको नहीं दी गई है, वलम तुसक्कफ, और जिसको अभी मुसक्कफ नहीं बनाया गया है, अगर उनको तरबियत देकर और उनकी जहन साजी करके उनको तहजीब व सकाफ़त से संवार के अगर इस्तेमाल करें तो वो बहुत काम आएंगे वो अफराद। तो ऐसे अफराद इंसानी का मालिक है आलम इस्लाम, ऐसे मजमूए इंसानी का, ऐसी जमात का, कि अल्लती लम तुरब्बा, जिसकी अभी तरबियत नहीं हुई है, वलम तुसक्कफ, और अभी उनको मुसक्कफ और महज्जब नहीं बनाया गया है, और तालीम याफ्ता अभी नहीं है वो, अगर उनको अगर बना दिया जाएगा तो फिर बड़ा काम होगा। माँ, माँ मौसूला है, ऐसी चीज़ों का मालिक है, इन तमाम चीज़ों का जो ऊपर गुजरी हैं, इन तमाम चीज़ों में से आलम इस्लामी मालिक है उनका, माँ जालहू, कि जिसने आलम इस्लामी को बना दिया है, फ़ी किफ़ायतिन, किफ़ायत में, व गना इन, और बेनियाजी में, अनय इस्तिरादिन आखर, के कोई भी वो इम्पोर्ट करें, इम्पोर्ट करें, यानी इम्पोर्ट करने की क्या नहीं है ज़रूरत नहीं, इम्पोर्ट माने बाहर से अंदर लेने को क्या कहते हैं, इम्पोर्ट, और अंदर का माल बाहर भेजने को एक्सपोर्ट। तो इस्तिराद कहते हैं, वरादा माने आना, इस्तौरादा माने बाहर से लाना, और सद्दारा के माने बाहर सप्लाई करना, एक्सपोर्ट करना, तो तस्दीर इराद कहते हैं इसको, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट, तस्दीर वल इराद। तो अब हमें इम्पोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है कि यूरोप से बुलाओ साहब, इंजीनियर यूरोप से बुलाओ, और ये जो है मैकेनिक यूरोप से बुलाओ, नहीं, अब आलम इस्लामी में ख़ुद मौजूद हैं, अभी आप ही उनकी तरबियत कर दो हो जाएं, लेकिन होता है नहीं है ये, ये सब यहूदी बुलाते हैं, पेट्रोल निकालने के लिए यहूदी होते हैं, सब मशीनें बनाने के लिए कौन से आते हैं, यहूदी इंजीनियर सब इस्तेमाल होते हैं, वो यहूदी इस्तेमाल होते हैं, हत्ता कि हरम में भी जो काम करते हैं उसकी भी निगरानी कौन लोग करते हैं, यहूदी लोग। तो वही बता रहे हैं कि ये ज़रूरत नहीं है हमें, हमारे पास ख़ुद अफराद हैं और ऐसे वो हैं सलाहियत मंद आज़ा और अफराद, उनकी तरबियत दी जाए तो वो ख़ुद बन जाएंगे, वो हमें इनकी ज़रूरत नहीं। माँ जालहू, ऐसे अफराद का मालिक है कि ऐसे कुवा का मालिक है, माँ जालहू, जिसने आलम इस्लामी को बना दिया है, फी किफ़ायतिन, ख़ुद कफ़ीली में, किफ़ायत का मतलब वो ख़ुद काफ़ी है अपने लिए, तो उसको बना दिया है किफ़ायत में, मतलब ख़ुद अपने तकल्लुफ़ तकफ़ुल में बना दिया है, वगना इन, और उसको इस्तिग़ना में बना दिया है, अनये के वो अब मुस्तग़नी है, अनये इस्तिरादिन, किसी भी एक्सपोर्ट करने इम्पोर्ट करने से वो मुस्तग़नी है, मिनल ख़ारिज, बाहर की दुनिया से उसको क्या करने की ज़रूरत नहीं है, इम्पोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इससे वो मुस्तग़नी है और ख़ुद काफ़ी है, वो ख़ुद कफ़ील है, वो जैसे कहेंगे नहनो फ़ी किफ़ायतिन, मतलब ये होगा कि हम
अल्हम्दुलिल्लाह इत्मीनान में है, हमें कोई ज़रूरत नहीं। नहनु फी किफ़ायतिन व गनाइन, हमें हम किफ़ायत और इस्तिग़ना में है, कोई हमें ज़रूरत नहीं। जी अगर किफ़ायत का वो बनाएंगे सिफ़त तो कहेंगे मकफ़ीयूना, फाई मफूल बनाएंगे, हमारी किफ़ायत हो रही है, मतलब हम मकफ़ी हैं। काफ़ी कौन है? हमारे पास जो चीज़ें हैं वो हमारे लिए काफ़ी हैं, तो हम क्या हैं? मकफ़ी हैं। मकफ़ीयून नहनु मकफ़ीयूना यानी नहनु फी किफ़ायतिन लेअन्ना मा इंदना यकफ़ीना, जो हमारे पास है वही हमारे लिए क्या है? काफ़ी। वसानियन वहुवल अहम मुमिन ज़ालिका कुल्लिही, और दूसरी बात जो इन तमाम बातों से ज़्यादा अहम है, अन्नल मुज्तमा अल बशरी अल यौमा कद सईमा व मल्ला व यईसा, और दूसरी बात जो बहुत ज़्यादा अहम है वो ये है कि अन्नल मुज्तमा अल बशरी अल यौमा, कि आज इंसानी मुआशरा कद सईमा वो उकता गया है, व मल्ला और बोर हो गया है, व यईसा और मायूस हो गया है। अकर बिज़ालिका अमला, चाहे उसको इस बात का इकरार हो या ना हो, लेकिन इंसानी सोसाइटी आज मायूस है, बोर है, और वो जो है कराहियत का और सआमत का, बोरियत का शिकार है। किस चीज़ से? मिन मंबा और रुब्बा अल्लज़ी फ़क़दा ज़ैतहू, वो यूरोप के चश्मे से मायूस हो चुका है, वो आलम इंसानी और बोर हो चुका है यूरोप के चश्मों से। जो यूरोप का चश्मा अल्लज़ी फ़क़दा ज़ैतहू, वो अपना तेल वो ख़त्म कर चुका है, यानी उसके पास अब एनर्जी नहीं बची है। किसके पास? यूरोप के पास। यूरोप के चश्मे अल्लज़ी फ़क़दा ज़ैतहू, वो अपना तेल खो चुके हैं, व आना अवानुहू, और उनका वक्त आ गया है, मतलब अब वो खुद फना हो जाने वाला है यूरोप। ये अल्लामा इकबाल ने कहा था कि जो तमद्दुन शाख नाजुक पर बनता है जो घोंसला, वो क्या हो जाता है? ख़ुद ही ना पायदार होता है। तो ये जो आलम यूरोप है, ये आलम मगरिब, ये ना पायदार शाख पर बना है, ये जल्दी से ख़त्म हो जाएगा। तो वो अल्लामा इकबाल से मुतासिर है ना, ये अल्लामा इकबाल की चीज़ें पढ़ते थे वही, कि आलम जो यूरोप है वो खोखला है, और उसके पास रूहानी तौर पर कुछ नहीं है, उसके पास जितनी चीज़ें हैं वो सब ख़त्म हो चुकी हैं, अब उसका वक्त आ गया है जाने का, चल चलाओ का वक्त है। आन अवानू का मतलब उसके चल चलाओ का वक्त है। वन क़ज़ा उम्रहू, उनकी उसकी उम्र अब बीत चुकी है, उसकी मियाद क्या हो चुकी है? जी एक्सपायर्ड हो गई है, एक्सपायर्ड हो गई, वो एक्सपायर्ड हो गया है। आलम यूरोप क्या हो गया है? एक्सपायर्ड हो गया है। इन क़ज़ा उम्रहू, उसकी उम्र तमाम हो चुकी है। वह जफ़ा माऊहू, उसके सोते खुश्क हो गए हैं, उसका पानी क्या हो गया है? खुश्क हो गया है। वलम यस्ततिअ खिलाला कुल्ल हज़िन नहज़तिल हाइलति तवीला अन युज़ीफ़ इला रसीदिल ईमान इल्ला हदीद वन नार वल बारूद वद दुखान। वलम यस्ततिअ खिलाला हज़िन नहज़तिल हाइला, और वो इस ज़बरदस्त तरक्की के दौरान, नहज़ा माने तरक्की, अलहाइला माने ज़बरदस्त, इस ज़बरदस्त तरक्की के दौरान जो तवील है वो ये नहीं कर सका, इन युज़ीफ़ा इला रसीदिल ईमान इंसान, कि वो इंसान के बजट में इजाफ़ा करे सिवाय लोहे और आग और बारूद और धुएँ और मोहलिक बम और जहरीली गैस और मोहलिक आलात और वसाइल का ही इजाफ़ा कर सका है। बस उसने एटम बम ईजाद किए हैं और जहर ईजाद किए हैं, जहरीली गैस छोड़ी है, और कुछ नहीं किया उसने, मतलब इससे थोड़ी दुनिया चलती है, रूहानी अखलाक भी चाहिए, इसमें वो क्या है? खोखला है। उसने ये चीज़ें तो दी हैं इंसानों को, और कुछ नहीं दिया है उसने। अल्लज़ी लम यस्ततिअ, वो आलम यूरोप अवरुब्बा नहीं कर सका, खिलाल हज़ीन नहज़ा, उसकी तरक्की के दौरान, अलहाइला ज़बरदस्त, अतवीला जो लंबी उसकी तरक्की थी, अन युज़ीफ़ा इला रसीदिल इंसान, के इंसान के ख़जानों में इजाफ़ा करे वो, इल्लल हदीद सिवाय लोहे के, उसने हवाई जहाज़ उड़ा दिया वो तो ठीक है, लोहा बनाया और नार आग बनाई
वल बारूद, और बारूद निकाला दुखान धुएं, यानी ये जो तमाम कंपनियां हैं और जो क्या होती हैं ये बनाने वाली मशीनें हैं, इसे धुआं ही तो निकलता है, पूरा जहर फैल जाता है। वल कनाबिल मुदम्मरा, और तबाह कुन बम, दम्मरा युदम्मिर माने तबाह करना, मुदम्मिर माने तबाह करने वाला है, कहेंगे अल आमालुल मुदम्मिरा, तबाह करने वाले काम, अल आमालुल मुदम्मिरा। अर रिजालुल मुदम्मिरून, तबाह करने वाले कौन लोग अफराद, तो तबाह कुन बम निकाले उसने। वल गाजाति साम्मा, और जहरीली क्या गैसें। वल आलातिल मुबीदा, और तबाह करने वाले आला तो वसाइल, इसका इजाफा किया है। इल्ला ज़मीर, और कुछ नहीं दिया है सिवाय ऐसे ज़मीर के उसी परत पे। ला युज़ीफ़ु इला रसीदिल ईमान इल्ला, उसने कुछ नहीं दिया है सिवाय इन चीज़ों के और सिवाय ऐसे ज़मीर के। अल्लज़ी इअ्तादल जरीमता, जो ज़मीर के जराइम का क्या हो गया है, आदि हो गया है। व तअव्वदल इस्यान व तमर्रुदा, और जो आदि हो गया है मासियत का और सरकशी का, ऐसा ज़मीर है उसके पास। तअव्वदा माने भी क्या हो जाना, आदि हो जाना। व नशा फीहि मैलुन अकीदुन, और उसके अंदर सख्त मैलान परवान चढ़ा है। व रग़बतुन जारिफा, और शदीद रग़बत पाई जा रही है। इलल इस्म, गुनाह की जानिब और फवाहिश की जानिब, ऐसा ज़मीर है नशाफी है, जिस ज़मीर के अंदर मैलुन मैलान है, अकीदुन ताकीदी मुअक्कद, व रग़बतुन और रग़बत है, जारिफतुन बहुत सख्त और तेज़ो तुंद, इलल इस्म मासियत और गुनाह की जानिब, यानी जिनाकारी के लिए जज्बात भड़कते हैं उसके अंदर। ज़मीर ज़मीरुन, ऐसा ज़मीर उसने पैदा किया है। ला युमिनु, जो ज़मीर के ईमान नहीं रखता है। इल्ला बिन नफ़िया, सिवाय नफ़ा अंदोज़ी के, सिर्फ किस पर ईमान रखता है, नफ़िया मतलब नफ़ा अंदोज़ी, मतलब परस्ती, बस अपना फ़ायदा उठाओ बाकी भाड़ में जाएं सब लोग, उसको कहते हैं क्या नफ़िया, अलिस्तिग़लाल, इस्तेहसाल करना, नफ़ा अंदोज़ी करना, अपना फ़ायदा, मतलब परस्ती। वो ज़मीर सिर्फ मतलब परस्ती पर ईमान रखता है, नफ़ा हासिल करने पर। वो यू सिरुल आजिला, और वो ज़मीर वो आजिल यानी दुनिया को तरजीह देता है, अलल आजिल, किस पर, आखिरत पर। बस मुबीदा माने मोहलिक, अबादा युबीदो के माने हलाक करना, आलात माने वसाइल, अल आलातिल मुबीदा मतलब हलाक करने वाले वसाइल, यही बम है, रॉकेट है, यही सब तो क्या है, आलात मुबीदा हैं।